भाई ये देखिए मोतीपुर का माहौल बारिश के कारण कैसा लग रहा है। बहुत खूबसूरत बारिश हुई है। कुछ लोग बारिश में इस कदर जल रहे हैं कि बाहर नहीं निकल रहे हैं। और ये देखो लड़का हमारे वहाँ का एक मोबाइल चला रहा है भाई, निकल नहीं रहा है बाहर। काफ़ी बारिश हुई है हमारे मोतीपुर के अंदर। ये देखिए नहीं जाते हैं, फोकट में आए बैठे हुए हैं बारिश के कारण। ये देखिए